हेलो नमस्ते, आप सबका एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है। आज हम हाजिर हुए हैं आधुनिक हिंदी काव्य के ऑडियो बुक को लेकर। केरला यूनिवर्सिटी बीए हिंदी लैंग्वेज एंड लिटरेचर के छात्रों की जो कोर कोर्स 7 है, जिसका टाइटल है आधुनिक हिंदी काव्य, उसी के ऑडियो बुक को लेकर हम हाजिर हुए हैं, जिसमें कुल 17 कविताएं शामिल की गई हैं, जिसे हमने समय समय पर हमारे चैनल में अपलोड किया था। और उन 17 कविताओं को इस ऑडियो बुक में हम एक साथ पेश कर रहे हैं। समय समय पर इनकी व्याख्याएं भी अपलोड की जाएंगी, जिनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शामिल किया जाएगा। तो आइए डालते हैं एक नज़र उन 17 कविताओं पर। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त जी की कविता नर हो न निराश करो मन को। छायावादी काव्य के आधार स्तंभ जयशंकर प्रसाद जी की कविता सब जीवन बीता जाता है। हरिवंश राय बच्चन जी की कविता कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हिंदी का सर्वश्रेष्ठ शोक काव्य सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता सरोस्मृति। प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत जी की कविता छोड़ द्रुमों की मृदु छाया। आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा जी की कविता उर तिमिरमय घर तिमिरमय। बाबा नागार्जुन जी की कविता गुलाबी चूड़ियाँ। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अग्गे जी की कविता हमारा देश। स्वप्निल श्रीवास्तव जी की कविता विस्थापन। ज्ञानेंद्रपति जी की कविता आदमी को प्यास लगती है। अनामिका जी की कविता नमक। निर्मला पुतुल की कविता क्या तुम जानते हो। निवेदिता झा की कविता किन्नर। कात्यायनी जी की कविता स्त्री से डरो। अरुण कमल जी की कविता उम्मीद। महेंद्र भटनागर जी की कविता नई नारी और मदन कश्यप जी की कविता भूख का कोरस। तो आइए आस्वादन करते हैं इन कविताओं की। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त जी की कविता नर हो न निराश करो मन को। कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें यह व्यर्थ न हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। संभलो कि सुयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला। समझो जग को न निरा सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अवलंबन को, नर हो न निराश करो मन को। जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहाँ, फिर जा सकता वह सत्व कहाँ। तुम स्वत्व सुधारस पान करो, उठ के अमरत्व विधान करो। देव रूप रहो भव कानन को, नर हो न निराश करो मन को। निज गौरव का नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे। मरणोत्तर गुंजित गान रहे, सब जाए अभी पर मान रहे। कुछ हो न तजो निज साधन को, नर हो न निराश करो मन को। प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए। तुम प्राप्त करो उनको न अहो, फिर है यह किसका दोष कहो। समझो न अलभ्य किसी धन को, नर हो न निराश करो मन को। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जन हो तुम भी जगदीश्वर के, सब हैं जिसके अपने घर के। फिर दुर्लभ क्या उसके जन को, नर हो न निराश करो मन को। करके विधिवाद न खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। बनता बस उदम्य ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है। समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, नर हो न निराश करो मन को। कुछ काम करो, कुछ काम करो।
जयशंकर प्रसाद जी की कविता सब जीवन बीता जाता है। सब जीवन बीता जाता है, धूप छाह के खेल सदृश सब जीवन बीता जाता है। समय भागता है प्रतिक्षण में, नव अतीत के तुषार कण में, हमें लगा कर भविष्य रण में, आप कहाँ छिप जाता है, सब जीवन बीता जाता है। बुल्ले नहर हवा के झोंके, मेघ और बिजली के टोंके, किसका साहस है कुछ रोके, जीवन का वह नाता है, सब जीवन बीता जाता है। वंशी को बस बच जाने दो, मीठी मीड़ों को आने दो, आंख बंद करके गाने दो, जो कुछ हमको आता है, सब जीवन बीता जाता है। हरिवंश राय बच्चन जी की कविता कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना न अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। डुबकियाँ सिंधु में गोताखोर लगाता है, डुबकियाँ सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता सरोज स्मृति। उन्विष पर जो प्रथम चरण, तेरा वह जीवन सिंधु तरन, तनये ली कर दृक्पात तरुण, जनक से जन्म की विदा अरुण। गीते मेरी तजरूप नाम, वर लिया अमर शाश्वत विराम, पूरे कर शुचितर सपर्याय, जीवन के अष्टादशाध्याय। चढ़ मृत्यु तरणी पर तूर्ण चरण, कह पितः पूर्ण आलोक वरण, करती हूँ मैं यह नहीं मरण, सरोज का ज्योतिष शरण तरण। अशब्द अधरों का सुना भाष, मैं कवि हूँ पाया है प्रकाश, मैंने कुछ रह निर्भर, ज्योतिष तरना के चरणों पर। जीवित कविते शतशर जर्जर, छोड़कर पिता को पृथ्वी पर, तू गई स्वर्ग क्या यह विचार, जब पिता करेंगे मार्ग पार, यह अक्षम अति तब मैं सक्षम, तारूंगी कर गह दुस्तर तम। कहता तेरा प्रयाण सविनय, कोई न अन्य था भावोदय, श्रावण नभ का स्तब्धांधकार, शुक्ला प्रथमा कर गई पार। धन्य मैं पिता निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका, जाना तो अर्थागमोपाय, पर रहा सदा संकुचित काय। लख कर अनर्थ आर्थिक पथ पर, हारता रहा मैं स्वार्थ समर। शुचिते पहनाकर चीनाम शुक, रख सका ना तुझे अतः दधिमुख, शीर्ण का न छीना कभी अन्न, मैं लख न सका वे दृग विपन्न,
अपने आंसुओं अतः बिंबित देखे हैं अपने ही मुखचित। सोचा है नत हो बार बार, सोचा है नत हो बार बार, यह हिंदी का स्नेहोपहार। यह नहीं हार मेरी भास्वर, वह रत्नहार लोकोत्तर वर। अन्यथा अन्यथा जहाँ है भाव शुद्ध, साहित्य कला कौशल प्रबुद्ध, हैं दिए हुए मेरे प्रमाण, कुछ वहाँ प्राप्ति को समाधान। पार्श्व में अन्य रख कुशल हस्त, गद्य में पद्य में समाभ्यस्त, देखें वे हंसते हुए प्रवर, जो रहे देखते सदा समर। एक साथ जब शतघात घूर्न, आते थे मुझ पर तुले तूर्न। देखता रहा मैं खड़ा अपल, वह शरशेप वह रण कौशल। व्यक्त हो चुका चीत्कारोत्कल, क्रुद्ध युद्ध का रुद्ध कंठफल। और भी फलित होगी वह छवि, जागे जीवन जीवन का रवि। ले कर कर कल तूलिका कला, देखो क्या रंग भरती विमला। वांछित उस किस लांछित छवि पर, फेरती स्नेह की कूची भर। अस्तु अस्तु मैं उपार्जन को अक्षम, कर नहीं सका पोषण उत्तम। कुछ दिन को जब तू रही साथ, अपने गौरव से झुका माथ। पुत्री भी पिता गेह में स्थिर, छोड़ने के प्रथम जीर्ण अजिर। आंसुओं सजल दृष्टि की छलक, पूरी न हुई जो रही कलक। प्राणों के प्राणों में दबकर, कहती लघु लघु उसास में भर। समझता हुआ मैं रहा देख, हटती भी पथ पर दृष्टि टेक। तू 1.25 की जब कोमल, पहचान रही ज्ञान में चपल। माँ का मुख हो चुंबित शन शन, भरती जीवन में नवजीवन। वह चरित पूर्ण कर गई चली, तू नानी की गोद जा पली। सब किए वहीं कौतुक विनोद, उस घर निशिवासर भरे मोद। खाई भाई की मार विकल, रोई उत्पल दल दृग छल छल। चुमकारा सिर उसने निहार, फिर गंगा तट सैकत विहार। करने को लेकर साथ चला, तू गह कर चली हाथ चपला। आंसुओं धुला मुख हासोच्छल, लखती प्रसार वह ऊर्मी धवल। तब भी मैं इसी तरह समस्त, कवि जीवन में व्यर्थ भी व्यस्त। लिखता अबाध गति मुक्त छंद, पर संपादकगण निरानंद। वापस कर देते पढ़ सत्वर, रो एक पंक्ति दो में उत्तर। लौटी रचना लेकर उदास, ताकता हुआ मैं दिशाकाश। बैठा प्रांतर में दीर्घ प्रहर, व्यतीत करता था गुन गुन कर संपादक के गुण यथाभ्यास। पास की नोचता हुआ घास, अज्ञात फेंकता इधर उधर। भाव की चढ़ी पूजा उन पर। याद है दिवस की प्रथम धूप, थी पड़ी हुई तुझ पर सुरूप। खेलती हुई तू परी चपल, मैं दूर स्थित प्रवास से चल। 2 वर्ष बाद होकर उत्सुक, देखने के लिए अपने मुख। था गया हुआ बैठा बाहर, आंगन में फाटक के भीतर। मोढ़े पर ले कुंडली हाथ, अपने जीवन की दीर्घ घात। पढ़ लिखे हुए शुभ 2 विवाह, हंसता था मन में बड़ी चाह। खंडित करने को भाग्य अंक, देखा भविष्य के प्रति अशंक। इससे पहले आत्मीय स्वजन सस्नेह कह चुके थे, जीवन सुखमय होगा विवाह कर लो। जो पढ़ी लिखी हो सुंदर हो। आए ऐसे अनेक परिणय, पर विदा किया मैंने सविनय। सबको जो अड़े प्रार्थना भर नयनों में, पाने को उत्तर अनुकूल। मैंने जब कहा निडर, मैं हूँ मंगली मुड़े सुनकर। इस बार एक आया विवाह, जो किसी तरह भी हतोत्साह होने को न था। पड़ी अड़चन, आया मन में भर आकर्षण उन नयनों का। सासू ने कहा, वे बड़े भले जन हैं भैया, एंट्रेंस पास है लड़की वह। बोले मुझसे, 26 ही तो वर की उम्र, ठीक ही है, लड़की भी 18 की है। फिर हाथ जोड़ने लगे, कहा, वे नहीं कर रहे ब्याह आहा, हैं सुधरे हुए बड़े सज्जन, अच्छे कवि अच्छे विद्वज्जन हैं, बड़े नाम उनके। शिक्षित लड़की भी रूपवती,
समुचित आपको यही होगा कि कहें हर तरह उन्हें वर सुखी रहें, आएंगे कल। दृष्टि थी शिथिल आई पुतली, तू खिल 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 हंसती, मैं हुआ पुनः चेतन, सोचता हुआ विवाह बंधन। कुंडली दिखा बोला ए लो, आई तू दिया कहा खेलो। कर स्नान शेष उन्मुक्त केश, सासू जी रहस्य स्मित सुवेश, आई करने को बातचीत, जो कल होने वाली थी अजीत। संकेत किया मैंने अखिन्न, जिस और कुंडली छिन्न भिन्न, देखने लगी वे विस्मय भर, तू बैठी संचित टुकड़ों पर। धीरे धीरे फिर बढ़ा चरण, बाल्य के केलियों का प्रांगण, कर पार कुंज तारुण्य सुघर आई, लावण्य भार थर थर, कांपा कोमलता पर सस्वर, ज्यों माल कौश नववीणा पर। नैश स्वप्न ज्यों तू मंद मंद, फूटी उषा जागरण छंद। कांपी भर निज आलोक भार, कांपा वन कांपा दिक् प्रसार। परिचय परिचय पर खिला सकल, नभ पृथ्वी द्रुम कली किसलय दल। क्या दृष्टि अतल की सिक्त धार, ज्यों भोगावती उठी अपार। उमड़ता ऊर्ध्व को कल सलील, जल टलमल करता नील नील। पर बंधा देह के दिव्य बांध, छलकता दृगों से साध साध। फूटा कैसा प्रिय कंठ स्वर, माँ की मधुरिमा व्यंजना भर। हर पिता कंठ की दृप्त धार, उत्कलित रागिनी की बहार। बन जन्म सिद्ध गायिका तन्वी, मेरे स्वर की रागिनी वहीं। सकार हुई दृष्टि में सुघर, समझा मैं क्या संस्कार प्रखर। शिक्षा के बिना बना वह स्वर, है सुना न अब तक पृथ्वी पर। जाना बस पिक बालिका प्रथम, पल अन्य नीड में जब सक्षम। होती उड़ने को अपना स्वर, भर करती ध्वनित मौन प्रांतर। तू खिंची दृष्टि में मेरी छवि, जागा उर में तेरा प्रिय कवि। उन्मन गुंज सज हिला कुंज, तरु पल्लव कलिदल पुंज पुंज। बह चली एक अज्ञात बात, चूमती केश मृदु नवल गात। देखती सकल निष्पलक नयन, तू समझा मैं तेरा जीवन। सासू ने कहा लख एक दिवस, भैया अब नहीं हमारा बस। पालना पोसना रहा काम, देना सरोज को धन्य धाम। शुचि वर के कर कुलीन लख कर, है काम तुम्हारा धर्मोत्तर। अब कुछ दिन इसे साथ लेकर अपने घर रहो, ढूंढ कर वर जो योग्य तुम्हारे करो ब्याह। होंगे सहाय हम सहोत्साह। सुनकर गुनकर चुपचाप रहा, कुछ भी न कहा न अहो न आहा। ले चला साथ में तुझे कनक ज्यों भिक्षुक लेकर, स्वर्ण झनक अपने जीवन की। प्रभा विमल ले आया निज ग्रह छाया तल, सोचा मन में हत बार बार। ये कान्य कुब्ज कुल कुलांगार, खाकर पत्तल में करें छेद। इनके कर कन्या अर्थ खेद, इस विषय बेली में विष ही फल। यह दग्ध मरुस्थल नहीं सुजल। फिर सोचा मेरे पूर्वजगण गुजरे जिस राह, वही शोभन होगा मुझको। यह लोक रीति कर दूं पूरी, गो नहीं भीति कुछ मुझे तोड़ते गत विचार। पर पूर्ण रूप प्राचीन भार, ढोने में हूँ अक्षम। निश्चय आएगी मुझ में नहीं विनय, उतनी जो रेखा करे पार। सौहार्द बंध की निराधार। वे जो जमुना के से कछार, पद फटे बिवाई के। उधार खाए के मुख ज्यों पिए तेल। चमरौंदे जूते से सकेल निकेल, जी लेते घोर गंध। उन चरणों को मैं यथा अंध, कल घ्राण प्राण से रहित व्यक्ति। हो पूजूं ऐसी नहीं शक्ति, ऐसे शिव से गिरिजा विवाह। करने की मुझको नहीं चाह। फिर आई याद मुझे सज्जन, है मिला प्रथम ही विद्वज्जन। नवयुवक एक सत्साहित्यिक, कुल कान्य कुब्ज। यह नैमित्तिक होगा कोई इंगित अदृश्य। मेरे हित है हित यही स्पृश्य अभिनंदनीय। बंध गया भाव, खुल गया हृदय का स्नेह स्राव। खत लिखा बुला भेजा तत्क्षण, युवक भी मिला प्रफुल्ल चेतन।
बोला मैं हूँ रिक्त हस्त इस समय विवेचन में समस्त। जो कुछ है मेरा अपना धन पूर्वज से मिला, करूं अर्पण यदि महाजनों को तो विवाह कर सकता हूँ, पर नहीं चाह मेरी ऐसी। दहेज देकर मैं मूर्ख बनूं यह नहीं सुघर। बारात बुलाकर मिथ्या व्यय मैं करूं नहीं ऐसा सुसमय। तुम करो ब्याह तोड़ता नियम मैं, सामाजिक योग के प्रथम लग्न के पढ़ूंगा स्वयं मंत्र, यदि पंडित जी होंगे स्वतंत्र। जो कुछ मेरे वह कन्या का, निश्चय समझो कुल धन्या का। आए पंडित जी प्रजा वर्ग, आमंत्रित साहित्यिक ससर्ग, देखा विवाह आमूल नवल। तुझ पर शुभ्र पड़ा कलश का जल, देखती मुझे तू हंसी मंद। होठों में बिजली फंसी स्पंद, उर में भर झूली छवि सुंदर, प्रिय की अशब्द श्रृंगार मुखर। तू खुली एक उच्छ्वास संग, विश्वास स्तब्ध बंध अंग अंग। नत नयनों से आलोक उतर, कांपा अधरों पर थर थर थर। देखा मैंने वह मूर्ति धीती, मेरे वसंत की प्रथम गीति। श्रृंगार रहा जो निराकार, रस कविता में उच्छ्वसित धार। गाया स्वर्गीया प्रिया संग, भरता प्राणों में राग रंग। रतिरूप प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदलकर बना मही। हो गया ब्याह, आत्मीय स्वजन कोई थे नहीं, न आमंत्रण था भेजा गया। विवाह राग भर रहा न घर, निशि दिवस जाग। प्रिय मौन एक संगीत भरा, नव जीवन के स्वर पर उतरा। माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। सोचा मन में वह शकुंतला, पर पाठ अन्य यह अन्य कला। कुछ दिन रह ग्रह तो फिर समोद, बैठी नानी की स्नेह गोद। मामा मामी का रहा प्यार, भर जलद धरा को ज्यों अपार। वे ही सुख दुख में रहे न्यस्त, तेरे हित सदा समस्त व्यस्त। वह लता वहीं की जहाँ कली तू खिली, स्नेह से हिली पली। अंत भी उसी गोद में शरण, ली मूंदे दृग वर महामरण। मुझ भाग्यहीन की तू संबल, युग वर्ष बाद जब हुई विकल। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। हो इसी कर्म पर वज्रपात, यदि धर्म रहे नत सदा मात। इस पथ पर मेरे कार्य सकल, हों भ्रष्ट शीत के से शतदल। कन्ये गत कर्मों का अर्पण, कर करता मैं तेरा तर्पण। सुमित्रानंदन पंत जी की कविता छोड़ द्रुमों की मृदु छाया। छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया। बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, भूल अभी से इस जग को। तज कर तरल तरंगों को, इंद्रधनुष के रंगों को। तेरे भ्रू भृंगों से कैसे बिदवा दूं निज मृग सा मन, भूल अभी से इस जग को। कोयल का वह कोमल बोल, मधुकर की वीणा अनमोल। कह तब तेरे ही प्रिय स्वर से, कैसे भर लूं सजनी श्रवण, भूल अभी से इस जग को। उषा सस्मित किसलय दल, सुधा रश्मि से उतरा जल। ना अधरामत ही के मद में कैसे बहला दूं जीवन, भूल अभी से इस जग को। महादेवी वर्मा जी की कविता उर तिमिरमय घर तिमिरमय। उर तिमिरमय घर तिमिरमय, चल सजनी दीपक बार ले। राह में रो गए हैं रात और विहान तेरे। कांच से टूटे पड़े यह स्वप्न, भूलें मान तेरे। फूल प्रिय पथ शूलमय, पलकें बिछा सुकुमार ले। तृषित जीवन में घिर घन बन, उड़े जो श्वास उर से। पलक सीपी में हुए मुक्ता, सुकोमल और बरसे।
मिट रहे नित धूली में, तू गूंथ इनका हार ले। मिलन बेला में अलस तू सो गई कुछ जाग कर जब, फिर गया वह स्वप्न में मुस्कान अपनी आंख कर तब। आ रही प्रतिध्वनि वही फिर नींद का उपहार ले, चल सजनी दीपक बार ले। बाबा नागार्जुन जी की कविता गुलाबी चूड़ियाँ। प्राइवेट बस का ड्राइवर है तो क्या हुआ, 7 साल की बच्ची का पिता तो है। सामने गियर से ऊपर हुक से लटका रखी हैं कांच की 4 चूड़ियाँ गुलाबी। बस की रफ्तार के मुताबिक हिलती रहती हैं। झुककर मैंने पूछ लिया, खा गया मानो झटका। अधेड़ उम्र का मुच्छड़ रौबीला चेहरा आहिस्ते से बोला, हाँ साहब, लाख कहता हूँ नहीं मानती है मुनिया। टांगे हुए हैं कई दिनों से अपनी अमानत यहाँ अब्बा की नज़रों के सामने। मैं भी सोचता हूँ क्या बिगाड़ती हैं चूड़ियाँ, किस जुर्म पे हटा दूँ इनको यहाँ से। और ड्राइवर ने एक नज़र मुझे देखा और मैंने एक नज़र से उसे देखा। छलक रहा था दूधिया वात्सल्य बड़ी बड़ी आँखों में। तरलता हावी थी सीधे साधे प्रश्न पर। और अब वे निगाहें फिर से हो गई सड़क की ओर और मैंने झुककर कहा, हाँ भाई, मैं भी पिता हूँ। वो तो बस यूं ही पूछ लिया आपसे, वरना किसे नहीं भाएंगी नन्ही कलाइयों की गुलाबी चूड़ियाँ। गुलाबी चूड़ियाँ। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अग्गे जी की कविता हमारा देश। इन्हीं तृणफूस छप्पर से ढके ढुलमुल गंवारू झोपड़ों में ही हमारा देश बसता है। इन्हीं के ढोल मादल बांसुरी के उमगते सुर में हमारी साधना का रस बरसता है। इन्हीं के मर्म को अनजान शहरों की ढकी लोलुप विशैली वासना का सांप डसता है। इन्हीं में लहरती अलहड़ अयानी संस्कृति की दुर्दशा पर सभ्यता का भूत हंसता है। स्वप्निल श्रीवास्तव जी की कविता विस्थापन। जो गांव में रहते हैं वे शहर में जाने के लिए बेचैन हैं। शहर के नागरिक महानगर में बसने के लिए हैं लालायित। छोटी जगह कोई नहीं रहना चाहता, सबको चाहिए बड़ी जगह। ज़मीन पर रहने के लिए कोई राज़ी नहीं है, सबको चाहिए आसमान और उड़ने के लिए पंख। उनके जाने से जो जगह रह जाती है उस जगह को डबडबाई आँखों से देखते हैं माता पिता। अवरुद्ध हो जाते हैं उनके कंठ। राजधानियाँ कुछ खास राजनेताओं, कवियों, लेखकों, दलालों, उठाईगिरों के लिए आरक्षित हैं। उनकी प्रतीक्षा सूची लंबी है। बड़े कवि छोटे शहरों में नहीं रहते, उनका वहाँ दम घुटता है। छोटे शहरों में प्रसिद्धि के अवसर नहीं हैं। जो महत्वाकांक्षाओं के लिए चुनते हैं विस्थापन, जो महत्वाकांक्षाओं के लिए चुनते हैं विस्थापन, वे महानता के पथ पर आगे बढ़ते हैं। वे सहज जीवन नहीं, वर्जित इच्छाओं का चुनाव करते हैं। ज्ञानेंद्रपति जी की कविता आदमी को प्यास लगती है। कॉलोनी के मध्यवर्ती पार्क में जो एक हैंडपंप है, भरी दोपहर वहाँ 2 जने पानी पी रहे हैं। अपनी बारी में एक जना चांपे चलाए जा रहा है हैंडपंप का हत्ता। दूसरा झुक कर पानी पी रहा है ओक से। छक कर पानी पी चेहरा धो रहा है वह बार बार। मार्च आखिर का दिन तपने लगा है, चेहरा संवलने लगा है, कंठ रहने लगा है हरदम खुश्क। ऊपर अपने फ्लैट की खुली खिड़की से देखता हूँ मैं, ये दोनों वे ही सेल्समैन हैं।
थोड़ी देर पहले बजाई थी जिन्होंने मेरे घर की घंटी, और दरवाज़ा खोलते ही मैं झुंझलाया था। भरी दोपहर बाजार की गोहार पर के चैन को झिंझोड़े, यह बेजा खलल मुझे बर्दाश्त नहीं। दुनिया भर में नंबर 1 या ऐसा ही कुछ भी बोलने से उन्हें बरसते हुए भेड़े थे मैंने किवाड़, और अपने भारी थैले उठाए शर्मिंदा वे उतरते गए थे सीढ़ियाँ। ऊपर से देखता हूँ हैंडपंप पर वे पानी पी रहे हैं। उनके भारी थैले थोड़ी दूर पर रखे हैं एहतियात से। उन्हीं के ऊपर तनिक कुमलाई उनकी अनिवार्य मुस्कान और मटियाया हुआ दुर्निवार उत्साह। गीले न हो जाएं जूते मोजे, इसलिए पैरों को वे भरसक छितराए हुए हैं। गीली न हो जाए कंठकस टाई, इसलिए उसे नीचे से उठाकर गले में लपेट सा लिया है अंगोछे की तरह। झुककर ओक से पानी पीते हुए कॉलोनी की इमारतें दिखाई नहीं देती। एक पल को कस्बे के कुएं की जगत का भरम होता है। देख पा रहा हूँ उन्हें, वे बहुराष्ट्रीय कंपनियों के उत्पाद नहीं हैं, भारतीय मनुष्यों के उत्पाद हैं। वे भारतीय मनुष्य हैं, अपने ही भाई बंद, भारतीय मनुष्य जिनका श्रम सस्ता है। विश्व बाजार की भूरी आँख जिनकी जेब पर ही नहीं जिगर पर भी गड़ी है। अनामिका जी की कविता नमक। नमक दुख है धरती का और उसका स्वाद भी। पृथ्वी का 3 भाग नमकीन पानी है और आदमी का दिल नमक का पहाड़। कमज़ोर है दिल नमक का, कितनी जल्दी पसीज जाता है। गड़ जाता है शर्म से जब फेंकी जाती हैं थालियाँ, दाल में नमक कम या ज़रा तेज़ होने पर। वे जो खड़े हैं ना, सरकारी दफ्तर शाही नमकदान हैं, बड़ी नफासत से छिड़क देते हैं हरदम हमारे जले पर नमक। जिनके चेहरे पर नमक है, पूछिए उन औरतों से कितना भारी पड़ता है उनको उनके चेहरे का नमक। जिन्हें नमक की कीमत करनी होती है अदा, उन नमक हलालों से रंज रखता है महासागर। दुनिया में होने न दी उन्होंने क्रांतियाँ, रहम खा गए दुश्मनों पर। गांधी जी जानते थे नमक की कीमत, गांधी जी जानते थे नमक की कीमत, और अमरूदों वाली मुनिया भी। दुनिया में कुछ और रहे न रहे, रहेगा नमक। ईश्वर के आंसू और आदमी का पसीना, ये ही वो नमक है जिससे थिराई रहेगी ये दुनिया। निर्मला पुतुल जी की कविता क्या तुम जानते हो। क्या तुम जानते हो पुरुष से भिन्न एक स्त्री का एकांत। घर, प्रेम और जाति से अलग एक स्त्री को उसकी अपनी ज़मीन के बारे में बता सकते हो तुम। बता सकते हो सदियों से अपना घर तलाशती एक बेचैन स्त्री को उसके घर का पता। क्या तुम जानते हो अपनी कल्पना में किस तरह एक ही समय में स्वयं को स्थापित और निर्वासित करती है एक स्त्री। सपनों में भागती एक स्त्री का पीछा करते कभी देखा है तुमने उसे रिश्तों के कुरुक्षेत्र में अपने आप से लड़ते। तन के भूगोल से परे एक स्त्री के मन की गांठें खोलकर कभी पढ़ा है तुमने उसके भीतर का खौलता इतिहास। पढ़ा है कभी उसकी चुप्पी की दहलीज पर बैठ शब्दों की प्रतीक्षा में उसके चेहरे को। उसके अंदर वंशबीज बोते क्या तुमने कभी महसूसा है उसकी फैलती जड़ों को अपने भीतर। क्या तुम जानते हो एक स्त्री के समस्त रिश्ते का व्याकरण। बता सकते हो तुम एक स्त्री को स्त्री दृष्टि से देखते उसके स्त्रीत्व की परिभाषा। अगर नहीं तो फिर जानते क्या हो तुम रसोई और बिस्तर के गणित से परे एक स्त्री के बारे में।
निवेदिता झा जी की कविता किन्नर। तुम कौन हो आदिकाल से, रामायण में भी, महाभारत में भी, हिंदू में भी, इस्लाम में भी हो अपना अस्तित्व बनाए एक अलग जगह पर, सबसे अलग। अर्धनारीश्वर कहूँ तो शायद मिलती मिलेगी परिभाषा। कोख तो तुम्हें भी जन्म देती है अघोर प्रसव पीड़ा के बाद। पहली ही गोद तिरस्कार से फेर लेती है मुंह। माँ गले से फिर भी लगाती है सबसे राज दुलारे। माँ की पेशानी पर के छोटे छोटे कण छुपा लेती है आंचल। रात भयावह होती है, रात भयावह होती है, कोई ले न जाए उसे बहुत दूर। वो दिन आ भी जाता है। तुम फिर भी सबके मन के प्रश्न चिन्ह हो, एक अलग जगह पर आसीन। जब हंसती हो तो स्त्री और मुस्कुराने पर पुरुष लगते हो। चेहरे सपाट, जख्म के छोटे छोटे बिंदु कभी किसी को दिख जाते हैं। कोई देखना नहीं चाहता, मुस्कुराते गुजर जाते हो सबके सब। उनके मनुहार का एक अस्त्र होता है, बजाते हैं ताली। ठिठक जाते हैं सबके सब, अपनी व्यथा को मन में रख कर दुआएं देते हो। कहते हैं त्रेता में तुम्हें शक्ति मिली, शुभ बनाने, निभाने और आशीर्वाद देने। तुम्हारी भी रात होती है, सोने गहने और दुख को उतारने वाली रात, सिसकने की रात, अपने घर को याद करके बचपन की रात। दिन में बेफिक्र हर लाल बत्ती पर या बड़ी गाड़ियों में बेधड़क चले जा रहे हो, चले जा रहे हो। कात्यायनी जी की कविता इस स्त्री से डरो। यह स्त्री सब कुछ जानती है, पिंजरे के बारे में, जाल के बारे में, यंत्रणागृहों के बारे में। उससे पूछो, पिंजरे के बारे में पूछो, वह बताती है नीले अनंत विस्तार में उड़ने के रोमांच के बारे में। जाल के बारे में पूछने पर गहरे समुद्र में खो जाने के सपने के बारे में बातें करने लगती है। यंत्रणागृहों की बात छिड़ते ही गाने लगती है प्यार के बारे में एक गीत। रहस्यमय है स्त्री की उलट बासियां, इन्हें समझो, स्त्री से डरो। अरुण कमल जी की कविता उम्मीद। आज तक मैं यह समझ नहीं पाया कि हर साल बाढ़ में पड़ने के बाद भी लोग दियारा छोड़कर कोई दूसरी जगह क्यों नहीं जाते। समुद्र में आता है तूफान, तटवर्ती सारी बस्तियों को पहुंचता वापस लौट जाता है और दूसरे ही दिन तट पर फिर बस जाते हैं गांव। क्यों नहीं चले जाते ये लोग कहीं और। हर साल पड़ता है मुआर, हरियरी की खोज में चलते हुए गौओं के खुर धरती की फांट में फंस फंस जाते हैं। फिर भी कौन इंतज़ार में आदमी बैठा रहता है द्वार पर। कल भी आएगी बाढ़, कल भी आएगा तूफान, कल भी पड़ेगा अकाल। आज तक मैं समझ नहीं पाया कि जब वृक्ष पर एक भी पत्ता नहीं होता, झड़ चुके होते हैं सारे पत्ते, तो सूर्य डूबते डूबते बहुत दूर से चीत्कार करता, पंख पटकता लौटता है पक्षियों का एक दल उसी ठूंठ वृक्ष के घोंसलों में। क्यों आज तक मैं समझ नहीं पाया। नागर जी की कविता नई नारी।
तुम नहीं कोई पुरुष की जर खरीदी चीज़ हो, तुम नहीं आत्मा विहीना सेविका, मस्तिष्क हीना सेविका, गुड़िया हृदयहीना। नहीं हो तुम वही युग युग पुरानी, पैर की जूती किसी की, आदमी के कुछ मनोरंजन समय की वस्तु केवल। तुम नहीं कमज़ोर, तुमको चाहिए ना सेज फूलों की, नहीं मझधार में तुम अब खड़ी शोभा बढ़ाती दूर कूलों की। अब दबोगी तुम नहीं अन्याय की सम्मुख, नई ताकत बड़ा साहस ज़माने का तुम्हारे साथ है, अब मुक्त कड़ियों से तुम्हारे हाथ हैं। तुम हो न सामाजिक न वैयक्तिक, किसी भी कैद खाने में विवश, अब रह न पाएगा तुम्हारे देह मन पर आदमी का वश, कि जैसे वह तुम्हें रखे रहो, मुख से न अपने भूल कर भी कुछ कहो। जग के करोड़ों आज युवकों की तरफ से कह रहा हूँ मैं, जग के करोड़ों आज युवकों की तरफ से कह रहा हूँ मैं, तुम्हारा प्रभु नहीं हूँ हाँ सखा हूँ, तुम्हारा प्रभु नहीं हूँ हाँ सखा हूँ, और तुमको सिर्फ अपने प्यार के सुकुमार बंधन में हमेशा बांध रखना चाहता हूँ। मदन कश्यप जी की कविता भूख का कोरस। जानवर होता तो भूख को महसूस करते ही निकल पड़ता पेट भरने की जुगत में, और किसी एक पल पहुंच जाता वहां प्रकृति ने जहां रख छोड़ा होता मेरे लिए खाना। लेकिन आदमी हूँ भूखा और पता नहीं कहाँ है मेरे हिस्से का खाना। आदमी हूँ बीमार, कहाँ है मेरे हिस्से की सेहत। आदमी हूँ लाचार, कहाँ है मेरे हिस्से का जीवन। कुछ भी तो तय नहीं है, बिना किसी नियम के चल रहा है जीवन का युद्ध। चालाकी करूं तो दूसरों के हिस्से का खाना भी खा सकता हूं, पर बिना होशियारी के तो अपना खाना पाना और बचाना भी संभव नहीं। पेट भरने के संघर्ष से जो शुरू हुई थी सभ्यता की यात्रा, कुछ लोगों के लिए वह बदल चुकी है घर भरने की क्रूर हवस में। बढ़ रहा है बदहजमी की दवाओं का बाजार, और वंचितों की थालियों में कम होती जा रही हैं रोटियां। ऐसे में कहाँ जाए भूखा रामदास, जो मांगना नहीं जानता और हार चुका है जीवन के सारे दांव। ठंडे और कठोर दरवाज़ों वाले बर्बर इमारतों के इस शहर में भूख बढ़ती जा रही है सैलाब की तरह, और उसमें डूबते चले जा रहे हैं भोजन पाने के लिए ज्ञात अज्ञात रास्ते। जानवर होता तो भूख को महसूस करते ही निकल पड़ता पेट भरने की जुगत में।